एक कहावत तो आप लोगों ने भी सुना होगा, कर भला तो हो भला। मतलब क्या है कि जैसे आप धान का बीज अगर खेत में बोएंगे तो धान ही उगेगा, गेहूं का बीज बोएंगे तो गेहूं उगेगा। उसी तरह से कर्म का भी फल मिलता है। मीन्स जैसा आप कर्म करेंगे वैसा फल आपको मिलेगा। तो इसलिए क्या है कि हमेशा अच्छा कर्म करना चाहिए। मतलब अच्छा कर्म करेंगे तो जब आपका कुछ गलत टाइम आएगा तो वो सारे कर्म है ना आपको सपोर्ट करेगा उस समय। आप अगर गौर करोगे तो देखना, मतलब कुछ लोग जो अच्छा करते हैं, मतलब हमेशा दूसरों के लिए अच्छा करते रहते हैं, तो उनका जब गलत टाइम आता है तो वो जो बाकी अच्छा कर्म होता है ना किया हुआ, वो उनको वहाँ पर प्रोटेक्ट कर देता है। उतना उसमें डीप जाने नहीं देता है, उसे वहाँ से बचा के निकाल देता है। तो मनुष्य को क्या है कि हमेशा अच्छा कर्म कर्म करना चाहिए। मीन सबका भला करते रहना चाहिए, उससे वो फ़ायदा देखना नहीं चाहिए कि उसका भला कर दिया तो हमें ये फ़ायदा नहीं मिला। तो ये चीज़ नहीं सोचना, बस आपको क्या है कि अपना कर्म करते जाना है, अपना भलाई आपसे जितना बन पड़े उतना आपको करते जाना है। तो जब ये सोच आप रख लेंगे, मतलब किसी को कोई दुख है उसको थोड़ा सा सपोर्ट कर दिए, ठीक है, बातों से पैसों से कुछ भी किसी भी तरह से, मतलब उसे दुखी नहीं करना है। तो अच्छा कर्म क्या है ना आपका वो काउंट होते चला जाता है। तो जब आपका कभी उस तरह का बैड टाइम आएगा तो वो सारे कर्म आपको बचा लेगा वो। मतलब उतना नुकसान नहीं होने देगा आपको। ये हमारे ऊपर इम्प्लीमेंट करता है, मैं बहुत देखा हूँ ये सब चीज़ें। जब भी हमारे पास कुछ उस तरह का होता है तो मैं निकल जाता हूँ। उतना होता नहीं है, लगता है कि अब सब कुछ नुकसान होगा लेकिन नहीं हो पाता उतना, क्योंकि मैं करते रहता हूँ ये सब चीज़। मैं कभी सोच के नहीं करता हूँ कि इसको ये कर रहा हूँ तो मुझे ये मिलेगा, उसको इसके लिए भलाई कर रहा हूँ तो मुझे ये मिलेगा। मैं वो सोचता नहीं हूँ, बस मैं करता हूँ। देखा मैं कोई दुख में है मैं उसे सपोर्ट कर देता हूँ, चाहे जैसे भी हो कर देता हूँ मैं। आगे का मैं नहीं सोचता हूँ। और वो चीज़ क्या है कि जब कभी फंसता हूँ मैं तो वहाँ फ़ायदा करता है मुझे। तो मनुष्य को क्या है कि कर भला तो हो भला, ये सबसे सटीक है। ये पुराने ज़माने से चला हुआ आ रहा है। तो कहावत में तो बहुत दम है इसमें। तो आप लोग भी इसे फॉलो करें, फ़ायदा मिलेगा सबको।